हेलो दोस्तों, देखिए आपको दिखा रहे हैं मोबाइल है सैमसंग का। सैमसंग 1222 है। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, इसकी माइक की प्रॉब्लम है। तो माइक की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको मैं बता रहा हूँ। अभी इस मोबाइल की इस प्लेट को मैं अभी खोल रहा हूँ। जो इसमें जिसके इसका माइक का जो है, इसका कहते हैं जो इसकी रीडिंग गई हुई है लाइनिंग। तो यहाँ पर कुछ कंपोनेंट और कैपेसिटर लगे हुए हैं। तो यहाँ से देख के मैं अभी चेक करके पहले देखता हूँ। फिलहाल तो कुछ दुकानों पर गया हुआ है तो इसमें वाइब्रेट की आवाज़ दे रहा है। मतलब कि आवाज़ बहुत कस के बोला तो जाती है, थोड़ी बहुत मतलब वाइब्रेट ही करता है आवाज़। जो भर भर की आवाज़ आती है वो देता है। तो यहाँ पर चेक कर रहे हैं मैं। तो मीटर से पहले मैं चेक कर लूँ इसको कि इसकी रीडिंग मतलब सही जा रही है कि नहीं जा रही है। तो कुछ ऐसी भी दिक्कतें आ जाती हैं कि रीडिंग फिक्स आने पर भी कोई कंपोनेंट मतलब कैपेसिटर शॉर्ट होने के कारण मतलब पानी आने जाने के कारण इस तरह की दिक्कतें हो जाती हैं। तो फिलहाल इसमें माइक की भी प्रॉब्लम हो सकती है, हो सकता है माइक की भी ख़राब हो सकता है। तो माइक भी अभी चेक करेंगे पहले। तो इसकी लाइनिंग है वो चेक कर लें, इसकी कैपेसिटर जो कंपोनेंट में लगे हुए हैं। तो वो चेक करने के बाद उसके बाद माइक को भी चेंज करके देखेंगे। और फिर भी नहीं आती है इसकी समस्या का समाधान तो आपको बताएंगे, उस तरह की दिक्कतें बताएंगे। फिलहाल आपको एक बात और बता दूं कि मेरे चैनल को अभी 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 तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें क्योंकि आने वाली वीडियो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास तक मिल सके आपको। और इस तरह की मैं वीडियो डालता रहता हूँ मोबाइल के रिपेयरिंग के मामले में, क्योंकि जो मैं काम करता हूँ वो 100% सॉल्व करके ही वीडियो बनाता हूँ। क्योंकि वो फेक वीडियो मैं बनाता नहीं हूँ, क्योंकि आप लोग को ये समझ में आ सके तो इस तरह की मैं वीडियो बनाता हूँ। इसलिए पहले ये माइक को मैंने चेंज करेंगे, उसके बाद चेक करेंगे। फिर भी इसमें जो वाइब्रेट की आवाज़ है वो आती है कि फ़िलहाल नहीं आती है। तो यहाँ पर मैं पहले माइक को चेंज कर रहा हूँ। और मैं बता दूं, अगर वाइब्रेट की आवाज़ आपके में समस्या को ठीक नहीं हो रहा तो उसकी भी समस्या को 100% बता दूंगा। गारंटी है मेरी। अगर कॉल कमेंट में बताना आपका समस्या समाधान ना हो तो जो मैं बताऊंगा वो ट्रिक वो आपकी 100% काम करेगी। और प्रूफ के साथ बताऊंगा, आप प्रूफ लाइव प्रूफ अपना करके देख लेना। और मुझे कमेंट में बताना कि भाई साहब आपका काम मतलब जो आपने बताया तो वो नहीं हुआ है। ऐसा नहीं हो सकता है। कोई भी मतलब मोबाइल वाला जो काम करता हो, मोबाइल शॉप वाला, उसका 100% काम होगा। इस तरह की अगर दिक्कत वाइब्रेट की कर रहा है तो मैं आपको बताऊंगा। फ़िलहाल मैं चेक कर चुका हूँ जो कि ये थोड़ा तो वाइब्रेट, ये वाइब्रेट हकीकत में कर रहा है, बहुत कस के कर रहा है। और माइक को भी मैं चेंज करूँगा तो भी ये वाइब्रेट करेगा। तो फ़िलहाल मैं आपको बता दूँ, जो मैं कर रहा हूँ वो बता दूँगा आपको। फ़िलहाल मैं इस तरह से लगा रहा हूँ। और अगर जिससे ना आए आपका तो मोबाइल में, तो मैं आपको उसके बारे में भी बता दूंगा। अगर देखो दोस्तों, एक बात ध्यान रखना, जो भी कोई अगर मेरी वीडियो देख के अगर आप अपना काम कर रहे हो तो 100% कर सकती हो कि प्लीज़ वीडियो को कट मत करना और ध्यान से मेरी बात को सुनना। जो मैं आपको बताऊंगा वो प्रॉपर 100% आपका काम होगा। अगर आपकी मोबाइल में अगर 1222 है या 310 है, कोई भी मोबाइल है आपके में अगर वाइब्रेट का ही आवाज़ दे रहा है और आवाज़ नहीं सही जा रही है, वाइब्रेट कर रहा है, भर भर की आवाज़ उधर पहुंच रही है, तो उसके लिए आपको 100% बता रहा हूँ कि आपकी समस्या समाधान हो जाएगी। आप अब ये यूनिवर्सल माइक है या आपका वो सैमसंग वाला ही माइक है, अगर उस सही है और फिर भी वाइब्रेट की आवाज़ जा रहा है तो आपको बताऊंगा दो जिसके ये फ्रंट होते हैं प्लस और माइनस, उसमें आपको क्या करना होगा वो भी आपको बताएंगे। कि इसके जो दो में जंपर वायर लगा देना, एक ग्राउंड में कहीं भी लगा देना, जो काला वाला है प्लस माइनस वाला वो कहीं भी ग्राउंड में लगा देना। और जो प्लस वाला है पॉइंट वो आपको बताऊंगा कहाँ लगाना है। आप यहाँ पर मतलब जो इसके जो माइक वाले पॉइंट लगे वहाँ पर मत लगाना। जो यहाँ पर लेकर एक जंपर वायर को जो प्लस वाला पॉइंट है इधर लगा देना, जो मैं इधर लगा रहा हूँ इधर आपको लगा देना है डायरेक्ट सीधे। और सीधा माइक आप धर देना। जो यहाँ पर मैंने जो माइक के जो तार लगाए थे उधर मत लगाना। देखिए यहाँ पर मैं जो माइक का जो जंपर वायर जो ये लगा रहा हूँ, आपको इधर एक जंपर वायर जो प्लस वाला है पॉइंट वो इधर आपको लगाना होगा। ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना होगा, जो मैंने इधर लगाए हुए हैं जो यहाँ पर तार
वो आपको नहीं लगाने हैं। यहाँ पर सीधा माइक से लेकर सीधा जंपर वायर इधर मतलब माइक में प्लस वाले में आपको जो प्लस वाला पॉइंट मैंने जंपर लगाया वो लगा देना है। और जो माइनस वाला है वो कहीं से भी ग्राउंड दे के आप लगा सकते हो और 100% आपकी में समस्या को समाधान होगा और प्रॉपर माइक काम करेगा, भर भर की आवाज़ नहीं देगा। यहाँ पर जो तार लगे हुए हैं यहाँ पर आपको जो माइक वाले लगे इधर आपको नहीं लगाना है, ठीक है। अगर आपकी में समस्या समाधान ना हो तो, अगर इस तरह से अगर समस्या समाधान हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं, अगर ना हो तो आपको यहाँ पर आपको नहीं लगाने हैं। सीधा माइक का जो जंपर वायर लगाई है प्लस वाली वो सीधा माइक में, उसके बाद ग्राउंड कहीं भी दे देना तो आपकी समस्या समाधान हो जाएगी। तो ठीक है दोस्तों, देख सकते हो मैंने जिस तरह से लगाया उस तरह से आप लगा सकते हो। और मैं यहाँ पर अभी मोबाइल को बंद करके और आपको आवाज़ रिकॉर्ड करके दिखा रहा हूँ। देखिए दोस्तों, इस तरह की दिक्कतें आ जाती हैं पानी आने में सेट गिरने के कारण, और आप माइक जितने भी चेंज कराओगे वो भी वही पोजीशन होती है। 1-2 दिन या 5 दिन चलने के बाद वही आवाज़ करने लगती है। तो जो मैंने आपको बताया वो ध्यान से आप अपने दिमाग में डाल लेना बात को, और आपका 100% काम होगा। ये हमें लाइव प्रूफ के साथ मैं कर चुका हूँ मतलब कि और मोबाइलों में इस तरह की दिक्कतों को समाधान करने के लिए। इसलिए अगर इसमें ना होता तो अभी चेक करूँगा मैं पहले, अगर नहीं होगा तो फिर मैं वही काम करूँगा इसमें भी, तो मेरा 100% काम होगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैं अभी दूसरे मोबाइल से, इस मोबाइल से मैं कॉल लगा के और लाइव प्रूफ के साथ आपको अभी दिखाऊंगा कि इसमें आवाज़ जाती या नहीं, क्योंकि आपको भी समझ में आ सके कि हाँ जो मैंने काम किया है वो आपका। यहाँ पर कॉल आ चुकी है, देख सकते हो दोस्तों। हेलो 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 हेलो, आवाज़ आ रही? ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख ही सकते हो आपका प्रॉपर आवाज़ जा रही है। अगर आपके में इस तरह की दिक्कत है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें। मेरा चैनल है A to Z मोबाइल रिपेयरिंग, उसको सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।